उनका तिरस्कार आज करते हैं। ये आज की बात थोड़ी है, ये तो युगों युगों से चला आ रहा है। आज भी कई लोगों को देखो, मस्तक पर थोड़ा तिलक लगा ले, चोटी रख ले, जनेऊ पहन ले, तो दूसरे निंदा करें तो करें, हिंदू ही उसकी निंदा करता है। कोई ऐसा सिख नहीं होगा जो गुरु ग्रंथ की निंदा करता होगा, कोई ऐसा ईसाई नहीं होगा जो बाइबल की निंदा करता होगा, कोई ऐसा इस्लाम कुरान की निंदा करता होगा, पर कई इतने हिंदू और सनातनी हैं जो राम कृष्ण की निंदा करते हैं और कराते हैं। तो इस देश का दुर्भाग्य है। उन्हें का दूसरे तो दूसरे यही तो निपटा रहे, इन्हें ज्यादा निपटाया, दूसरा निपटाया तो निपटाया। उस समय भी ऐसे ही लोग थे, किसी ने कहा एक काम करो रे, ये नरसिंह मेहता से कह दो पिताजी तो तेरे भी थे। पिताजी भैया के थोड़ी थे, पिता तेरा भी था, तू भी कर तर्पण। नरसिंह से किसी ने कहा नरसिंह मेहता पिताजी तो तुम्हारे भी थे, करो